अरे यार क्या हुआ, इतनी टेंशन में क्यों लग रही है? अरे यार डांडिया नाइट के टिकट्स ढूंढ रही हूँ, कहीं पे बहुत महंगे हैं तो कहीं पे चीजें बहुत कम है। टेंशन मत ले यार, क्योंकि ईओडी में होने वाला है डांडिया नाइट और वहाँ पे टिकट्स भी अफोर्डेबल है और तो और सारी फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि वहाँ चल रहा है अर्ली बर्ड ऑफर। और तो और अगर तू स्टूडेंट है तो तुझे स्पेशल डिस्काउंट भी मिलेगा। तो चल टिकट बुक करते हैं। आजा चल। एवो कोण छे खलासी मने कही दो